Assalamualaikum friends, welcome to khilonay.com.pk. So we are back with an amazing new toy. So आप देख सकते हैं आज हमारे पास है रेल किंग द इंटेलिजेंट क्लासिकल ट्रेन. सो ये बहुत ही अमेजिंग सा ट्रेन ट्रैक है. 19 पीसेस हैं इसके अंदर, बट आप ये मत समझिएगा ये कि बहुत ही छोटा होगा. अभी हम इसको जब फॉर्म करेंगे तो आप देख सकते हैं इट्स क्वाइट बिग इन साइज़. बहुत ही क्लासिकल ट्रेन है और अभी हम सब मिल के एक साथ इसी वीडियो के अंदर इसको अनबॉक्सिंग करेंगे. ओके जी, तो ये अब हमारे पास अनबॉक्स हो चुकी है. सो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल जैसे कंटेंट्स बॉक्स पे मेंशन हैं. 14 ट्रैक पीसेस हैं हमारे पास. इसके अंदर 1 इंजन है, बॉक्स कार्स हैं और पैसेंजर कार रेलवे भी है. ओके, सो इट इज़ अ बैटरी ऑपरेटेड ट्रेन, मीन्स इट विल मूव ऑन इट्स ओन. सो हम ये देख सकते हैं इस इंजन के अंदर यहाँ पे स्क्रू रिमूव करके हम इसके अंदर बैटरीज पुट करेंगे एंड देन इट विल वर्क. सो लेट्स पुट द बैटरीज इन इट. ओके जी, सो आई हैव पुट द बैटरीज. नाउ लेट्स ओपन इट. सो यू कैन सी दिस इंजन इज़ मूविंग नाउ. और यहाँ पे फ्रंट पे हमारे पास लाइट्स भी हैं. इसके अलावा जो दूसरे पीसेस हैं वो भी बहुत ही गुड क्वालिटी मटेरियल से बने हुए हैं. सो बेसिकली इस इंजन के साथ हम इसके दूसरे पीसेस को जॉइन करेंगे सो दैट दे कैन मूव ऑन द ट्रैक. लाइक दिस अ ट्रेन विल मूव. एंड ये ट्रैक पीसेस भी आप देख सकते हैं बहुत हाई क्वालिटी मटेरियल है. इट वॉन्ट ब्रेक ईज़िली. बिल्कुल सेफ़ मटेरियल फॉर द किड्स टू प्ले. और इसके अंदर बहुत ईज़िली किड्स जो हैं खुद विदाउट एनी एडल्ट सुपरविजन वो खुद ट्रैक को ज्वाइन कर सकते हैं. सो इसकी जो एक साइड है हमारे पास ट्रैक की, इसके ऊपर ये एजेस हैं और दूसरी साइड पे होल्स हैं जिसमें हम इसको ज्वाइन करेंगे लाइक दिस. सो इन दिस वे अभी हम पूरा ट्रैक फॉर्म कर सकते हैं. बहुत ही इजीली ये फॉर्म हो जाएगा. सो ये देख सकते हैं जो अभी हमने जो राउंड ट्रैक फॉर्म किया है. अच्छा, इसके अलावा हमारे पास इसके अंदर स्ट्रेट ट्रैक्स भी हैं. सो हम इससे एलिप्स या ओवल शेप ट्रैक भी फॉर्म कर सकते हैं. सो वी विल शो यू द बोथ हाउ इट वर्क्स. जी, ये ट्रैक फॉर्म हो चुका है. आप देख सकते हैं कंप्लीट राउंड ट्रैक है और इस पर ये इंजन बहुत ही अच्छे तरीके से मूव कर रहा है. हम ये हमारे पास सेकंड शेप है ट्रैक का जो कि हमने स्ट्रेट ट्रैक पीसेस से बनाया है और ये भी बहुत ही बड़ा साइज़ है, आप देख सकते हैं. आप इस ट्रेन को विदाउट ट्रैक भी यूज़ कर सकते हैं विद ऑल इट्स कंपार्टमेंट्स.